मिश्रा जी, स्वागत है आपका। हेलो मैडम। जी सर, बताइए, सवाल करिए सर, और टीवी का प्लीज़ वॉल्यूम कम कर दीजिए। मैडम मैडम को हमारे हाँ। लगभग 2 साल से या 3 साल से खांसी आता है। हम्म। और मैडम इनका एक तो है, एक चिल्ला है तुम्हारा, लगभग 30 या 32 साल की है मैडम। ठीक है। और इनको खांसी जब सोती है तो सोते समय इनको बहुत प्रॉब्लम होती है खांसी की। ठीक जैसे नींद आती है हम्म। वैसे इनको खांसी बहुत आती है मैडम। ठीक है ठीक सर। है। ठीक। जी। तो देखिए, ये गांवों में अगर कुछ ऐसा इस्तेमाल होता है, वो मच्छर मारने की अगरबत्ती वो होती ना, ऐसे गोल गोल, एक बिल्ली छाप, कछुआ छाप, ये वो अगर जलाते हैं तो वो बंद कर दीजिए जलाना, उससे हम रोगी हो जाते हैं। ठीक है, ये इसलिए कह रहा हूँ कि अक्सर घरों में मैंने जलते हुए देखा और वो बहुत नुकसान करती है, मैं तो बर्दाश्त ही नहीं कर सकता, और उससे बहुत रोगी पैदा होते हैं। लोगों को पता नहीं है कि वो नुकसान देती है। एक तो ये, दूसरा अगर उसके बावजूद भी रहे तो मेरा एक नुस्खा बड़ा मशहूर है और वो कामयाब भी है, घरेलू नुस्खा है, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी। 100 ग्राम खरीदें, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, ये 3 चीज़ें हैं। 100 ग्राम लें। और एक आपके किचन में है पीपले, या पीपला मूल कहते हैं हिंदी में, तो ये ले 30 ग्राम, इनको पाउडर बनाएं, सब बच जाए तो 1 चम्मच सुबह खाली पेट ही न दिया करें गर्म पानी के साथ, और 1 चम्मच रात को सोते समय भी खाने के बाद दिया करें। सोते समय गर्म पानी पीना अच्छा है, इस पर पानी से दे, आपकी पत्नी का अच्छा होना मुमकिन है।